ये अंडर वाटर टनल। हाँ जी हाँ, अंडर वाटर टनल। और ये जो एटलांटिस है वो सबसे लास्ट में है, हाँ आखिर पूरा लीव खत्म होने के बाद। यही है ना। हाँ ये सामने है ना, वही है। हैप्पी न्यू ईयर मूवी की शूटिंग ना यहीं पर ही हुई थी। शाहरुख खान, फराह, बहुत दीपिका, movie हुआ है इसमें। बहुत सारी English मूवी movie बनता है। हॉलीवुड मूवीज़ तो बहुत सारी है। Happy New Year वाला ये इसमें। हाँ, हैप्पी न्यू ईयर का तो जो बहुत बड़ा जो ग्रैंड पार्ट है ना, वर्ल्ड डांस चैंपियनशिप वाला, इधर ही हुआ है। और दूसरा जो मूवी बनाया था नाना पाटेकर का, वेलकम वेलकम टू। वेलकम टू। हाँ वो ग्रेनाइट वो पूरा का पूरा, हाँ उसका इधर भी दुबई मॉल में बुर्ज खलीफा, ये सारी जगह हुआ है। ग्रीक साइड में किया, समुद्र का जो है पूरा ग्रीक साइड में। एंड वी आर गोइंग अंडर वाटर टनल। जो बाजू में जो पंखे लगे हैं वो एग्जॉस्ट के लिए लगे हैं।